सनप्री व्लॉग्स। और आज हम फिर से मार्केट ही जा रहे हैं। हमारे सारे व्लॉग्स मार्केट के ही होते हैं, तो आज हम फिर से जा रहे हैं वॉशिंग मशीन खरीदने जा रहे हैं। और ये कुछ शॉपिंग की थी पहले, तो ये उनकी ऑल्टरनेशन करवानी है, तो अभी हम चलते हैं। पहुंच चुके हैं गजराज अंकल की शॉप पे। तो गाइस यहाँ पे बहुत ही अच्छे सोफ़ा सेट है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और ये वाली चेयर देखो कितनी अच्छी है, ये वाली ले लेते हैं। बहुत ही अच्छी शॉप है। यहाँ पे काफ़ी अच्छी वॉशिंग मशीन है। यहाँ पे लेने तो वॉशिंग मशीन आए थे, लेकिन ये सोफ़ा भी हमें अच्छा लग रहा है। हम सोच रहे हैं कि ये सोफ़ा सेट भी ले लें। बाबू ना ये वाला सोफ़ा अच्छा लग रहा है, ये वाला, और हम लोग को भी ये वाला अच्छा लग रहा है। और ये ब्लैक वाला भी अच्छा है। अभी देखते हैं। इस शॉप में ना मेरे को देखो इतना छोटा सा क्यूट सा कूलर दिखा है, बहुत ही छोटा सा है। देखो देखो बस इतना सा है। क्या नहीं, मेरे पास है ये, मेरे को तो गाइस लेनी मिली। ये देखो क्या छोटे भी मिल गए मेरे पास तो। गाइस ये देखो हमें यहाँ पे ना ये एक बेड भी अच्छा लग रहा है, कितना अच्छा है ना। और ये बाकी ना अभी बन के आएंगे, अभी मतलब बन चुके हैं शायद ये, लेकिन यहाँ पे सेट नहीं कर रखे। ये काफ़ी अच्छा है, देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है मेरे को तो। अभी जो दिया ना ये वाला पसंद है, ये वाला। ये हम नीचे जा रहे हैं। ये प्लास्टिक वाली चेयर ना हमारी पूरी खराब हो चुकी है घर पे, इसलिए सोच रहे हैं कि ये भी नहीं ले लें। देख रहे हो यहाँ पे इस शॉप में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो मतलब आपको पसंद ना आए। तो अब इसके के बैठ गए कैसा है। अरे बाबा देखो कहाँ पे बैठे हुए, मतलब हर चीज़ यहाँ पे इतनी अच्छी है ना, बहुत ही अच्छी है। क्या बोल रहे हैं, मेरी एक अच्छी सी फोटो क्लिक कर दो, यही बोल रहे हो। आपको पता ही है पापा, तो पापा कहीं पे भी आते हैं फोटो के लिए बोलते हैं हमेशा। ठीक है, आप लोग देख रहे हैं ना कैसे बैठे हुए हैं, उठने का नाम ही नहीं ले रहे। 10 मिनट से बैठे हुए हैं। और पापा वो कह रहे हैं मेरी एक फ़ोटो और ले, तो फ़ोटो शूट डन हो गया पापा का। और ये भी हम लेंगे कभी तो, अभी तो नहीं, लेकिन कभी तो लेंगे जरूर। फिलहाल तो हम बस वो प्लास्टिक वाली चेयर ले रहे हैं बाहर के लिए, वो सारी ख़राब हो गई है इसलिए। और वॉशिंग मशीन यही ज़रूरी है, तो अभी तो वही लेंगे। और ये शू रैक है, ये भी काफ़ी अच्छी है, शूज़ रखने के काम आती है। शू रैक है ये वाली, देख रही है आटा चक्की है, गेहूँ पीसने के लिए काम आती है। पहले हमारे घर में इतनी बड़ी सी थी ना, और अब देखो कितनी छोटी सी बना रही है इसको। और बाहर में तो पता भी नहीं चल रहा कि आटा चक्की है, कितनी अच्छी है। तो गाइस हमारी शॉपिंग हो गई है डन। वो हमारी वॉशिंग मशीन और वो चेयर्स लिए, ये हमारा बिल है। और अभी हम जा रहे हैं वापस। गाइस ये देखो कितना छोटा सा ट्रैक्टर हमें
दिखा है यहाँ पे अंकल इतने बड़े से बैठे हुए हैं और ट्रैक्टर एकदम छोटा सा है, इतना छोटा सा ट्रैक्टर भी। ऐसा मैंने ट्रेड फेयर में देखा था, उसके बाद यहीं पे ही देखा है। वो उधर यहाँ पे आ गए अभी हम यादव हॉस्पिटल, यहाँ से हम दवा लेंगे। तो गाइस अभी हम पहुँचे हैं घर, देख रहे हो अंधेरा हो गया है पूरा। और हमारे पहुँचने से पहले ही ये सिप्पी को क्या चाहिए, सिप्पी बता रही है कि देखो वॉशिंग मशीन और चेयर्स आ गई हैं। और हम तो गाइस देखो जैसे ही हम घर पे पहुँचे हैं ना, पार्सल हमारा आ चुका है। अभी इसको देखते हैं ओपन करके क्या है इसमें। सारे 2-3 चीज़। हाँ सिप्पी ऐसे बोले मेरे लिए कुछ नहीं लेके आए, इसके लिए तेरे लिए आएगा, अभी पापा लेके आएंगे तेरे लिए, ठीक है। अब इसको ओपन करके देखते हैं। देख रहे हो यूनिवर्सिटी तो जा नहीं रही है भैया, और शॉपिंग इतनी ज़्यादा कर ली है ना इसको ओपन करके दिखाओ क्या है। क्या है, स्वेट शर्ट है ना क्या? हाँ ये ना इसका ये फैब्रिक का काफ़ी अच्छा है। हमारे बगल में ना एक डॉगी रहती है, मतलब स्ट्रीट डॉग, तो वो उसने ना बच्चे दिए हैं अभी छोटे, तो उसके लिए हलवा बना रहे हैं, आटे का हलवा। इतनी गुस्सा हो रही है, इसने खाना भी नहीं खाया, पता नहीं क्या चक्कर है इसको मैं खाना देना भूले, इसलिए गुस्सा हो गया। आप लेती हुई देखो अब खाना आजा। ये वॉशिंग मशीन की अनबॉक्सिंग कर रही है, हमने तो कहीं पे देख ली थी। इसको हटाओ ना, इसको ऊपर उठाओ, इसको बंद रहने दो, इसको ऊपर उठाओ डब्बे को। मेरे को दूसरी लाइट हो जाती है, ये तो अलग ही रहा। हाँ ये तो अलग ही आता है ना, उसमें भी अपने वाले में भी तो अलग ही रहता है। ये ना ऐसी यहाँ पे इसको ऐसे लटकाने के लिए सही है। सेम वही वॉशिंग मशीन है, बस उसमें ना ऐसे उसके कपड़े के थे, इसमें प्लास्टिक के है, तो ये ज़्यादा अच्छे से चलेगी, ठीक है। और ये ना ऐसे खुल के वॉश भी इनको साफ भी कर सकते हैं अच्छे। हमने गरम रोटियां ले ली है और यहाँ पे ये हलवा ले लिया है, ठंडा कर लिया इसको अच्छे से। अब उसको देख के आएंगे। गाइस अभी पापा उसको दे रहे हैं उधर, पता नहीं कहाँ पे है वो, अंदर कहीं पे। देखो देख रहे हो भाई, वो उसके छोटे छोटे बच्चे हैं वहाँ पे। खा ले, अभी इसको दे दिया। खा ले काम तो बस थोड़ा और नीचे गिर गया थोड़ा सा। भाई
खा ले। अब ये ना मैं देखती शायद खा ले रही तो हम चलते हैं। ये खा ले।